हेलो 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 फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। हर हर महादेव। सुबह की मॉर्निंग हो गई है और सुबह सुबह लंच बनाने का टाइम है, बच्चों को स्कूल भेजने का टाइम है। और आज मैं बना रही हूँ आलू पराठा, जिसके लिए मैंने फटाफट प्याज काटा है, मिर्ची काटा है। आप अब मैं फटाफट आटा लगा लूँगी। आटा लगाने से पहले मैं उसे ज़रूर चाल लेती हूँ ताकि कुछ भी हो तो वो निकल जाए। उसके बाद हम थोड़ा सा आटा निकाल लेंगे। उसके बाद आटा हम गूँध लेंगे फटाफट से। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आपको आटा गूँध लेना है। तेल गरम हो गया और मैंने इसमें फटाफट से हरी मिर्ची डाली है और प्याज डाला है और फटाफट इसे हम थोड़ा फ्राई कर लेंगे। इसमें थोड़ी सी कटी हुई अदरक भी डाल दी है मैंने। इसमें ज़्यादा कुछ डालने की ज़रूरत है नहीं, जितना सिंपल आप बनाएंगे उतना ही अच्छा बनेगा। थोड़ा सा हल्दी और जीरा पाउडर डाला है और आलू को हम तोड़ के डाल देंगे इसमें। और इसी तरीके से इसे हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। इसमें हमें अजवाइन और मंगरेला भी डालना है। मंगरेला कलौंजी को बोलते हैं, तो ये डाल देंगे। ऊपर से हम नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। आप जैसा नमक खाते हैं वैसा आप डाल लीजिएगा। सिंपल होगा, बहुत अच्छा होगा, बहुत टेस्टी होगा। वैसे मेरे पास मैशर है लेकिन वो टूट गया है, तो इसलिए मैं ऐसे मैश कर रही हूँ। प्लीज़ वो चीज़ इग्नोर कीजिएगा। और फटाफट अब मैं आटे में लोई बना के आलू भर के फटाफट मैं आलू पराठा बना लूँगी। और पराठा अच्छा एकदम कुरकुरा फुला फुला सा बनेगा। आप भी एक बार ट्राई करके देखिएगा।
जब भी पराठा बनाएं तो इसे चारों तरफ से दबा दबा के अच्छे से सेकें, तभी आपका पराठा फुला फुला बनेगा। और देखिए मैंने इस तरीके से 3-4 पराठे बना लिए हैं फटाफट से। आप भी इस तरीके से बना के देखिएगा, एक बार मेरे कहने पे प्लीज़ ट्राई करिएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा। फटाफट से मैं लंच अब बच्चों का पैक करूँगी। वैसे मैं जब लंच पैक कर रही थी तो बेटी ने बोला कि मेरे लिए भी देना, मेरी फ्रेंड के लिए भी देना। और आलू पराठा के साथ मेरी बेटी सॉस पसंद करती है, इसलिए मैंने उस वही दिया है। और बस अब मैं लेके चल दी हूँ उसको स्कूल छोड़ने के लिए। अब वो गेट के अंदर चली जाएगी, उसके बाद मैं चली जाऊँगी घर वापस। घर आते आते मुझे दिख गई हरी हरी सब्जियां। ये देखिए पालक, बथुआ, मेथी, धनिया, चने का साग, पालक साग, सब कुछ है। मुझे धनिया लेना था इसलिए मैंने धनिया ले लिया। मेथी लेना था, मेथी ले लिया। ये देखिए यहाँ पे सब्जी मंडी लगती है, यहाँ से मैं सब्जियाँ लेती हूँ। सब्जियाँ मंडी जाके ऐसा लगता है कि सारी सब्जियाँ मैं ले लूँ। क्या आपके साथ भी ऐसा होता है? प्लीज़ कमेंट में मुझे ज़रूर बताना, क्योंकि मेरे साथ तो ऐसा होता है। मैं जब भी सब्जी मंडी जाती हूँ, इतनी अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे सब्जियाँ देख के इतना सुंदर लगता है कि मुझे लगता है कि मैं सारी सब्जियाँ ले लूँ। ये देखिए ये गोल वाला बैगन, गाजर, मटर कितना अच्छा लग रहा है, कलरफुल। मैं आ गई हूँ घर और मैं आई हूँ अपने छत पे। और देखिए छत पे से कैसा नज़ारा दिखता है, खिली खिली सी धूप निकली हुई है। और ये देखिए नीचे कचड़े की गाड़ी आ गई है, तो मैं नीचे जाऊँगी कचड़ा फेंकने। वैसे मैं छत पे आई थी ये देखने के लिए कि मेरे टंकी में पानी है या नहीं है, और अगर पानी है तो ठीक है, पानी अगर नहीं है तो फिर मुझे मोटर चलाना पड़ेगा। ये देखिए पानी तो खाली है, पानी बिल्कुल भी नहीं है। तो चलिए पानी चला देती हूँ ताकि मेरी टंकी भर जाए। मैं आ गई हूँ नीचे और मैं फटाफट से अपना सारा काम निपटाऊंगी। सारा कुछ इधर उधर फैला है जिसको मैं सब जगह पे रखूँगी और थोड़ी सी सफाई करूँगी। टीवी कैबिनेट थोड़ा गंदा हो गया था तो मैंने सोचा कि थोड़ा साफ़ कर दूँ। धूल मिट्टी आजकल इतना आने लगा है, ठंडियों में जब हवा नहीं चलती है तो कम गंदगी होती है, लेकिन जैसे जैसे गर्मी आएगी तो हवा भी बहुत चलता है और धूल मिट्टी बहुत आती है अंदर। और अब मैं थोड़ा अपना सोफ़ा ठीक कर रही हूँ। बच्चे कहीं भी कुछ भी फेंक देते हैं। क्या आपके घर में भी आपके बच्चे ऐसे हैं कि कहीं भी कुछ भी रख दें और आपको उसे ठीक से रखना पड़ता है? अब मैं सोफ़े को थोड़ा सा झाड़ के अच्छे से रख दूँगी इधर उधर। जैसे मेरे बच्चे तो कैसे भी बैठते हैं और सोफ़ा फिर इधर उधर कर देते हैं। क्या आपके घर में भी ऐसा होता है? अगर होता है तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि ये मेरे ही घर में होता है या आपके घर में भी होता है।
और हम भी तो बचपन में यही करते थे। हाँ, पर मम्मी बनने के बाद हमारी जिम्मेदारी हो जाती है। और क्या कहूँ, अगर मेरी वीडियो आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगती है, आपको पसंद आती है, तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। मेरे वीडियो को एक लाइक ज़रूर दें। प्लीज़ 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 मेरे वीडियो को लाइक कीजिए। और भगवान का नाम लेके फिर हम मिलते हैं कल सुबह। ओके, बाय।